किसान का बैल अल्लाह की राह में कुर्बान हो गया। ईद आ रही होती है। 7 आदमी आपस में मशवरा करते हैं। आदमी गाड़ी में बैठकर गांव जाते हैं। गांव में किसान के पास एक काला बैल होता है। आदमी आते हैं और उनको किसान का बैल बहुत पसंद आता है। किसान का बैल बहुत ताकतवर होता है। आदमी किसान को पैसे देता है और किसान का बैल लेकर घर आते हैं। एक आदमी बैल को चारा खिलाता है और एक आदमी बैल को पानी पिलाता है। आदमी बैल की खूब सेवा करता है। ईद का चांद नजर आता है। सुबह सारे लोग ईद की नमाज पढ़ते हैं। लोग ईद की नमाज पढ़ने के बाद ईद मिलते हैं और थोड़ी देर के बाद बैल को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देते हैं और किसान अपने बैल को याद करके रो रहा होता है। फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।